हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और सब अपने अपने कामों में लगे होंगे। तो मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और सर्दियों का जो मौसम है वो बहुत ही तेज़ी से जो है स्टार्ट हो चुका है और सर्दी बहुत ही ज़्यादा जो है बढ़ गई है। पर मैं बर्तन धो रही थी ना, इसलिए मैंने अपना स्वेटर जो है खोल लिया। बहुत ठंडा लग रहा था और स्वेटर ना गीला हो जाता, बर्तन इतने सारे हो जाते ना, बहुत सारे। तो गैस के भी जितने स्टैंड सब थे ना, वो सब धो के लाई थी। और सारे बर्तन जो है मैं बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं, क्योंकि रात को भी बर्तन नहीं धो पाती हूँ, क्योंकि ना रात में खाना खाते खाते ना इतना टाइम हो जाता है। फिर खाना खाने के बाद जो है मन नहीं करता कुछ काम करने का, तो इसीलिए बर्तन भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। वैसे रात में बर्तन को ना हमेशा धो के रखना चाहिए, पर पता नहीं मेरे से क्यों ऐसे हो जाता है। सोचूंगी कि धो लेती हूँ, पर खाना खाते ही ऐसे आलस आता है बहुत ज़्यादा। तो चलिए कोई नहीं, धो लिया है सुबह और सारे बर्तन। और जो है इधर मन बहुत परेशान है, क्योंकि ना मतलब बोलते हैं ना, अपना घर अपना ही होता है और दूसरों का घर जो है दूसरों का ही होता है। मतलब ना माँ बाप का जो घर होता है ना वो अपना होता है, और ना सास ससुर का जो घर होता है वो अपना होता है। अपना घर सिर्फ वही होता है जो खुद के ऐसे पैसों से बना हो, जो पति के पैसों से बना हो या खुद की कमाई से बना हो। पर अभी तो खैर कुछ ऐसा नहीं है। और हमारा भी घर जो है अभी हम जिसमें रह रहे हैं ना, तो ये भी लग रहा है जैसे अब बनेगा, तो मतलब इसमें से हटना पड़ेगा। और इतना सामान लेके इंसान कहाँ जाए, ये भी बहुत ज़्यादा आफत की बात हो जाती है। तो मतलब कहीं से घर खाली करना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है। और भाई मुझे तो सबसे ज़्यादा मुश्किल लगता है वहाँ रहना, कहीं रहना। तो बस यही है। फिर बर्तन वर्तन धोया और इधर देखिए मैं आ गई हूँ अपना जो है खाना बनाना था मुझे। आज मसाला मशरूम की सब्ज़ी बना रही हूँ, बहुत ही टेस्टी जो बनती है, और मेरे पतिदेव को बहुत ही पसंद है मशरूम की सब्ज़ी। तो इधर मैंने मशरूम को अच्छे से धो लिया था, काट लिया था, और उसके बाद जो है थोड़ा सा तेल डाल के उसमें हल्दी डाल के इसको मैंने फ्राई कर लिया था। तो मशरूम जो है बिल्कुल कुरकुरा सा जो होता है ऐसे फ्राई नहीं होता है, क्योंकि ये जो है बहुत ज़्यादा मुलायम होता है और इसमें ना बहुत ज़्यादा तेल सा छूटने लगता है। अगर इसे भूनो ना, पानी से छूटने लगता है। तो इसको मैंने फ्राई कर लिया था। उसके बाद उस तेल में मैं थोड़ा सा तेल और डाला, उसके बाद डाल दिया मैंने इसमें जीरा, तेज पत्ता, और इसको अच्छे से भूनने के बाद थोड़ा सा मैंने डाल दिया था हींग। तेज पत्ता और जीरा जब अच्छे से पक गया था, तो उसके बाद मैंने काटी रखी थी ढेर सारी प्याज, तो वो भी डाल दिया था। और तो प्याज भुन जाएगा, उसके बाद जो है इसमें मैं डालूँगी टमाटर। तो मशरूम की सब्ज़ी जो है सर्दियों में, मशरूम मुझे लगता है सर्दियों में ज़्यादा बिकता है और ज़्यादा मेरे घर में भी आता है। तो मुझे उतना ख़ास पसंद नहीं है, मेरे पतिदेव को बहुत पसंद है, बच्चों को भी ख़ास इतना पसंद नहीं है, पर वो खा लेते हैं। तो कोई चीज़ हम पसंद से खाते हैं तो हम बोल सकते हैं कि ये हमें पसंद है। और जो नहीं पसंद है वैसे तो वो हम सब चीज़ शादी के बाद जो है खा लेते हैं, जब शादी नहीं हुई रहती तब नाटक दिखाते हैं। तो इधर प्याज भून चुका था, तो उसके बाद मैंने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को ना कूट के और वो भी डाल दिया है, उसको भी थोड़ा सा भून लिया है। उसके बाद जो है मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर। तो 3-4 टमाटर डाले मैंने, क्योंकि मैं बना रही हूँ बिल्कुल ग्रेवी नहीं डालूँगी, बिल्कुल हल्का सा पानी डालूँगी। तो उसके लिए जो है टमाटर मैंने ज़्यादा डाल दिया है। और ये सब्ज़ी ना बहुत टेस्टी बनती है रोटी के साथ या पराठे या चावल, आप किसी के भी साथ खाओ बहुत अच्छा लगेगा। पर मैं आज जो है रोटी बना रही हूँ। तो टमाटर के डालते ही मैं डाल देती हूँ नमक। सारी सब्जियों में जब भी टमाटर हम भूनते हैं ना, तो उसमें नमक डाल दो ना, तो वो अच्छे से जो है हमारा जो टमाटर और प्याज है बिल्कुल अच्छे से गल जाता है। तो नमक डाल दिया है, उसके बाद इसको मैं ढक देती हूँ, जो कि टमाटर हमारा अच्छे से गल जाएगा। और इधर मैंने आटा भी लगा लिया था, निकाल लिया था लगाने के लिए। तो जब तक मेरा जो है टमाटर भुन रहा है, तब तक मैंने मसाले में थोड़ा सा सारा मसाला डाल लिया मैंने इसमें, क्योंकि इसमें मैंने अदरक सब कूटा था ना, तो इसी में सारे मसाले डाल लिए हैं। और इसमें थोड़ा पानी डाल के जब तक इसको रख देती हूँ, क्योंकि इससे ना मसाले जो हैं जलते नहीं है सब्ज़ी में डालो तो इधर टमाटर जो है मेरा अच्छे से देख सकते हैं अब गल गया है। मैं इसको थोड़ा सा ना बिल्कुल वो कर देती हूँ चम्मच से। तो जैसे ही टमाटर मेरा गल गया है, तो मैं डाल दूँगी इसमें मैंने जो घोल के रखे हैं मसाले। तो कढ़ाई मेरी जल गई है, आपको सबको लग रहा होगा थोड़ा सा, क्योंकि ना सुबह मैंने इसमें बनाई थी भुजिया और मेरा थोड़ा सा ध्यान हट गया था। तो बस कढ़ाई जो है पूरी तरफ से अच्छे से पकड़ लिया था। तो मैंने धोया है, पर उतना ना चमका नहीं, इसको अच्छे से धोना पड़ेगा। तो सारे मसाले मैंने डाल दिए। जब टमाटर और प्याज मेरा भुन गया है, तो उसके बाद सारे मसाले को डाल के और इसको मैं अच्छे से भून लेती हूँ। मसाले जितने अच्छे भुनोगे उतनी अच्छी खुशबू आती है और सब्ज़ी जो है बहुत ही टेस्टी बनती है। तो कोई सी भी सब्ज़ी आप बनाओ, मसाले को अच्छे से भुनो ना, तो सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। तो इधर जब तक मसाला मेरा देखिए अच्छे से भुन चुका है, कढ़ाई में लग रहा था,
तो मसाला बिल्कुल सही से भुन चुका है। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी, तो मैं इसमें डाल देती हूँ जो मैंने फ्राई कर रखे हैं मशरूम। तो ये देखिए सारे मशरूम मैंने इसमें डाल दिया है और मशरूम जो है फ्राई करते करते है पक जाता है। इसके साथ मशरूम को मैं अच्छे से भून लूँगी, जो कि मशरूम में जो है सारे मसाले चले जाएं और सब्ज़ी बहुत ही अच्छी मज़ेदार लगे। तो आज जो मैं बिल्कुल अलग तरीके से बना रही हूँ मशरूम की सब्ज़ी, एक बार आप ज़रूर बना के देखें। और आप सब अगर मेरी वीडियो पूरी देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखे करें, जिससे कि मेरा वॉच टाइम जो है पूरा हो सके और मुझे आप सबका सपोर्ट मिल सके। तो चलिए ये सब हो गया है और सब्ज़ी भी मेरी अच्छे से भून चुकी है। इसमें मैं डाल दिया मैंने थोड़ा सा पानी और इसको ढक के मैंने छोड़ दिया जब तक सब्ज़ी बन रही है। तो मैं इधर आटा लगा लेती हूँ। मैं जब भी रोटी बनाती हूँ ना तो मेरा जो बड़ा वाला बेटा है वो बहुत गुस्सा होता है, क्योंकि उसको रोटी पसंद नहीं है, उसको चावल पसंद है। पर आज मैंने सोचा कि क्यों ना मैं रोटी ही बनाऊँ मशरूम की सब्ज़ी के साथ। तो मैं चावल नहीं बना रही हूँ, मैं आटा लगा के जा रही हूँ रोटी बनाने। तो दोस्तों एक वक्त ऐसा आता है ना कि लगता है कि पढ़ लेते, ज़्यादा कुछ कर लेते, अपने पाँव पे जो है खड़े हो जाते, क्योंकि कभी कभार बहुत ही जो है मन ना मायूस लगता है, जो कि मतलब कुछ भी बोलो। तो इधर देखिए मेरी सब्ज़ी जो है बन चुकी है और मैंने इसमें डाल दिया धनिया की पत्ती और सब्ज़ी बन के हो गई मेरी बिल्कुल तैयार। तो टेस्टी सी सब्ज़ी मेरी झटपट से बन चुकी है। अब मैं बना लूँगी फटाफट रोटी। तो अपने पाँव पे खड़े होने के लिए ना एक समय आता है जो कि मन करता है कि हम भी कुछ कर लेते, हम भी कुछ अपने लिए अर्न कर लेते, कहीं से भी मतलब कुछ भी जॉब कर लेते या कुछ भी। पर जो है समय बीत जाता है, उसके बाद जो है पछतावा ही होता है, उसके अलावा कुछ भी नहीं होता है। जब मतलब सबको करते देखते हैं, कुछ खरीदते देखते हैं या कुछ, तो फिर मन जो है बहुत ही ज़्यादा जो है उदास हो जाता है कि हम भी कुछ कर पाते, हम भी कुछ ले पाते। पर खैर अब हो नहीं पाया। तो अब देखते हैं, अब बच्चों के पीछे ही जो है हमारा पूरा टाइम लग जाता है, घर के ही काम वाम जो रहते हैं उसी में पूरा टाइम लग जाता है और घर के काम भी कम नहीं होते। तो इधर जो है इसीलिए जो है मैंने ना ये जो मैं सबको देखती थी ना यूट्यूब पे काम करते, तो मैं सबकी वीडियो देखती रहती थी। मैं सोचती थी सब क्यों डालते हैं वीडियो, क्या होता है होगा इससे। पर मैंने सोचा कि मैं भी करके देखूँ। तो मैं पूरे 1 साल से ना रेगुलर वीडियो डाल रही हूँ। मतलब कभी ऐसा हो जाता होगा कि फ़ोन में चार्ज नहीं है या किसी वजह से रह जाता होगा तो रह जाता होगा, नहीं तो मैं पूरे 1 साल से वीडियो जो है मैं डाल रही हूँ। पतिदेव गुस्सा भी करते हैं, बोलते हैं इससे कुछ नहीं होता। आप देखते होंगे मेरी वीडियो में कभी भी मेरे पतिदेव नहीं आते, बच्चे तो आ भी जाते हैं, पतिदेव बिल्कुल नहीं आते। तो फिर भी मैं जो है डालती जा रही हूँ 1 साल से, और सब मुझे बोलते हैं 1 साल से तो डाल रही हो, कुछ कहाँ हो रहा है। तब भी मैं डालती हूँ कि कोई नहीं, कभी ना कभी कुछ ज़रूर होगा। तो इधर देखिए मैंने कपड़े भिगोए और धो के सारे कपड़ों को जो है मुँह पर डाल आई हूँ। नहा धो के आ गई हूँ और लगा लेती हूँ हाथों में थोड़ा सा क्रीम, क्योंकि ना सर्दियों में ना सूख जाता है और बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ सा हाथ पाँव जो है हो जाता है। तो मैं पूरे हाथ पाँव मुँह सब में लगा लेती हूँ। और उसके बाद जो मैंने नहाया ना वो कपड़े भी मुझे छत पर जाके डालने हैं, तो जा रही हूँ छत पे उन कपड़ों को डाल देती हूँ। और पूजा पाठ भी हो चुकी है मेरी, जा रही छत पे कपड़े डाल देती हूँ। बस मेरे ही कपड़े रह रहे जो मैंने नहाए वो वाले। तो उन सब कपड़ों को डाल के आ गई हूँ छत पे। उसके बाद आई हूँ खाना खाने के लिए। तो खाना खाते खाते मुझे बज गए थे 3। बच्चे जो हैं स्कूल से आ चुके थे और बच्चे ट्यूशन भी जा चुके थे। तो आज मुझे ना बहुत सारे कपड़े थे, तो बज गया था 3, पूरा 3 बज चुका था। तो अब मैं आई हूँ खाना खाने के लिए। तो मैंने बेटे ने खाना खाया था ना, उसी कटोरे में मैंने सब्ज़ी ले लिया है और रोटी और प्याज ले लिया है और बैठ गई हूँ खाना खाने के लिए। तो बहुत ही टेस्टी बनी थी सब्ज़ी और रात के ना चावल थे, तो बेटे को ना देख के मैंने खा लिया था, क्योंकि ठंडे ठंडे चावल थे, बच्चों को क्या देना। तो फिर मेरे को अच्छा लगा और मशरूम की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनी थी मसाले वाली, तो वही मैं खा रही थी बैठ के और मुझे बहुत ही अच्छा लगा था खाना। तो मुझे तो आज तक मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, मुझे पता ही नहीं चला है कि आज तक मुझे चावल पसंद है या रोटी। तो ये बात मुझे आज तक समझ नहीं आई है। तो चलिए आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा ज़रूर बताना। ब्लॉग अच्छा लगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा वॉच करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो खाना खा के ना बहुत ही मज़ा आ गया था, क्योंकि इतना टेस्टी बना था ना चावल के साथ। तो और